अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल यू बी अपडेट जहाँ पर आप बात करते हैं गवर्नमेंट जॉब्स की और प्राइवेट जॉब्स की इसके अलावा गवर्नमेंट स्कीम और एजुकेशनल न्यूज़ आपके साथ शेयर की जाती हैं जैसे कि सरकारी मुलाजमी के हवाले से जो भी अपडेट होती है वो आपके साथ इसी चैनल पर शेयर की जाती है तो आज की वीडियो में आप बात करने वाले जॉब्स के हवाले से तो जॉब दोस्तों आ चुकी हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पूरे पंजाब में प्रोविंस में कहीं भी आपकी पोस्टिंग हो सकती है डिटेल आपके साथ शेयर कर देता हूँ टोटल नंबर ऑफ़ पोस्ट जो हैं वो चौदह हैं और टाइटल जो है जॉब का वो डाटा एंट्री ऑपरेटर है और सैलरी एज़ पर एडवर्टीजमेंट एडवर्टीजमेंट मैं आपके साथ अभी ओपन करके दिखाता हूँ आपको रिक्वायरमेंट ऑफ क्वालिफ़िकेशन यहाँ पर मैंशन है और रिक्वायरमेंट रिक्वायर्ड स्किल्स जो हैं वो भी आपके साथ शेयर करते हैं डिस्क्रिप्शन भी बारी बारी सारी चीज़ों को शेयर करते हैं यहाँ पर ये इस्ट वेकेंट पोस्ट के हवाले से एक एडवर्टीजमेंट है ये मैं शेयर कर दूँ पहले एप्लीकेशन आर इनवाइटेड फ्रॉम सूटेबल मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं लोकल डोमिसल ऑफ पंजाब लेकिन सिर्फ प्रोवेंस जो है पंजाब के लोग अप्लाई कर सकते हैं फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ द फॉलोइंग पोस्ट अंडर फेडरल डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेशन थ्रू जी पी ओ पोस्ट पोस्ट बॉक्स ट्वेंटी सिक्स लाहौर एंड ऑनलाइन रिक्रूटमेंट सिस्टम ओ आर एस तो पहली जो है वो ड्राफ्ट्स मैन की है उसके लिए मैट्रिक चाहिए विद डिप्लोमा एंड ड्राफ्ट मैनशिप में तीन साल का कोर्स होना चाहिए उसके पास एज लिमिट अठारह से अठाईस होनी चाहिए ये सिर्फ एक वैकेंसी है लेकिन जो डाटा एंट्री है वो चौदह वैकेंसीज हैं अवेलेबल हैं और प्लेस ऑफ पोस्टिंग लाइबल टू सर्व एनी वेयर इन द पंजाब प्रोविंस पंजाब प्रोविंस में कहीं पर भी उसकी पोस्टिंग हो सकती है उसे जाना पड़ेगा अगर वो जॉब के लिए एलिजिबल हो जाता है सेलेक्ट हो जाता है नेक्स्ट जो है दोस्तों वो है डाटा एंट्री ऑपरेटर की जॉब इसमें जो है चौ बी एस यानी के स्केल जो होगा वो चौदहवा स्केल होगा और बैचलर डिग्री चाहिए वन ईयर कंप्यूटर आईटी डिप्लोमा होना चाहिए बैचलर यानी कि फोर्टीन ईयर्स और सिक्सटीन ईयर्स दोनों ही बैचलर में काउंट हो जाती हैं वर्किंग नॉलेज ऑफ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एंड अदर कंप्यूटर एप्लीकेशन फोर्टी वर्ड पर मिनट टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए आपकी फ़ोर्टी वर्ड्स पर मिनट और आपके पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का नॉलेज होना चाहिए स्ट्रॉग रिटर्न एंड वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए कंफर्टेबल वर्किंग इंडिपेंडेंटली विद मिनिमम सुपरविजन अकेला बंदा काम कर सकता हो कम से कम सुपरविज़न में यानी कि खुद से डिसीजन ले सकता हो खुद से चीज़ों को मैनेज करने के काबिल होना चाहिए एज लिमिट इसकी अठारह से चौदह है नंबर ऑफ पोस्ट चौदह हैं और सीटें यानी कि पंजाब में सात हैं मेरिट पर जो हैं वुमेन एक और मिनोरिटीज जो होती हैं अकलीतें जो होती हैं उनके लिए छः सीटें हैं पंजाब में और ये भी कहीं भी पोस्टिंग हो जाएगी पंजाब के अंदर सिटी इसके लिए मेंशन नहीं है जूनियर असिस्टेंट बीपीएस पी थर्टीन ठीक है इंटरमीडिएट चाहिए इसके लिए क्वालिफिकेशन बहुत कम चाहिए ग्यारह बारह यानी कि बारह क्लासेज़ आपके पास हों ट्वेल्थ तो एफ़ भी चल जाएगा आई भी चल जाएगा एफ ए चल जाएगा आपका एम ऑफिस आपको आना चाहिए एफ़ ए तो बेस्ट है और डिप्लोमा किया होना चाहिए थ्री वीक्स का कम से कम और एज लिमिट इसके लिए अठारह से पच्चीस साल है नंबर ऑफ़ पोस्ट इसके लिए सिक्स हैं छः सीटें हैं पंजाब में हैं और कहीं भी पोस्टिंग हो जाएगी इसके लिए भी नंबर फोर पर आती है जी फोटोग्राफ़र या वीडियोग्राफ़र अच्छा ये भी आती है मुझे भी आज भी चला फ़ोटोग्राफ़र की दोस्तों बी एस अलेवन ग्यारहवें स्केल की जॉब हैं पाँच साल का इसके लिए जो है आपसे एक्सपीरियंस प्रोफेशनल एक्सपीरियंस मांगा गया है आ, बैचलर डिग्री इन फिल्म एंड एडवरटाइजिंग अच्छा और इसके लिए आपकी फ़िल्म एंड एडवर्टाइजिंग के अंदर बैचलर डिग्री कम से कम रिक्वायर है एज लिमिट जो है थर्टी से थर्टी फाइव है है फिटनेस एंड स्टेमिना टू वर्क लॉन्ग आवर्स फिटनेस होनी चाहिए स्टेमना होना चाहिए लंबे टाइम के लिए काम करने के लिए और फोटोग्राफी के अंदर आपकी डिग्री होनी चाहिए बैचलर डिग्री कम से कम रिक्वायरमेंट है एक ही सीट है और एक ही मेरिट पंजाब ओपन मेरिट है स्टाफ का ड्राइवर बी एस फाइव मेट्रिक बेस्ड जॉब है वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करना का पता हो अठारह से तीस साल इसकी है एज लिमिट और नंबर ऑफ वैकेंसीज इसके लिए तीन है और कहीं भी पंजाब में लग सकती है ठीक है नायब कासत की दूसरा स्केल नंबर स्केल टू गवर्नमेंट के स्केल जो तो होते हैं वन से शुरू होते हैं सेवनटीन एटीन नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन ट्वेंटी, ट्वेंटी तक यहाँ तक जाते हैं तो ये दूसरा स्केल जितना स्केल कम नंबर होता है तो उतनी नौकरी जॉब जो, जो होती है वो छोटी होती है बी एस टू ठीक है जी दूसरा स्केल है प्राइमरी पास होना चाहिए पाँचवीं तक का पाँचवीं पढ़ी हो उसमें यानी कि पाँच क्लासेज की हो अठारह से पच्चीस साल नंबर ऑफ पोस्ट फाइव एंड नाइफ का असर का काम झाड़ू वगैरह सफाई वगैरह टेबल साफ़ करना या इस तरह के मुलाजिम समझ लें आप ये दर्जा चार तक का मुलाजिम बोला जाता है इनको जो ए, छोटे स्केल होते हैं उनको अच्छा जी और इसके लिए भी पाँच सीटें हैं और कहीं भी पंजाब में लग सकता है चौकीदार चाहिए इसका भी स्केल दूसरा है इसके लिए प्रेफरेंस विल बी गिवन टू तो द एक्स सर्विस मैन ऑफ आर्म्ड फोर्सेस आर्मी से रिटायर बंदों को इसके लिए प्रेफरेंस दी जाएगी दूसरा स्केल है और पांच सीटें हैं इसकी भी और नीचे इसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं मैं आपके साथ वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगी मैं आपके साथ इसका लिंक शेयर कर देता हूं लिंक आपने गूगल में जाके लिखना है जॉब्स डॉट ई सी पी यहाँ पर आपको ये ऊपर नज़र आएगा ये यह यहाँ पर यहाँ लिंक होता है जॉब्स डॉट ई सी पी डॉट जी ओ वी डॉट पी के यहाँ पर आप या फिर आप लिखेंगे इलेक्शन कमीशन जॉब्स जॉब्स इन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ठीक है जी या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कैरियर तो वहाँ पर भी आपको ये वाली आपके सामने इस तरह से वेबसाइट ओपन होती है कि मैं बैक करता हूँ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ठीक है ये देखें इलेक्शन ग्रीन कलर का इसका थीम है वेबसाइट का जॉब डॉट ए सी पी डॉट जी ओ वी डॉट पी के और यहाँ से बैक हम जाते हैं तो ये देखें यहाँ पर इलेक्शन ऑनलाइन इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ऑनलाइन रिक्रूटमेंट सिस्टम ये ब्लू कलर का जो लिंक आपके सामने शो रहा है इस पर भी आप क्लिक करके इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं ठीक है तो मेरे दोस्तों आपको ये वाला लिंक है सॉरी ये ऊपर वाला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और ब्लू कलर में लिखा हुआ है ऑनलाइन रिक्रूटमेंट सिस्टम ऑफ ईसीपी ईसीपी जॉब पोर्टल इस नाम से आप जब जाएंगे तो आपके सामने ग्रीन कलर वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा यहाँ पर ये यह सारी ड्राफ्टमैन और ये सारी पोस्ट आ रही हैं ये चौदह हैं ये छः हैं क्लिक हेयर है फॉर डिटेल यहाँ पर अप्लाई नाउ का बटन भी आपको मिल जाएगा अगर फिर भी किसी चीज़ की आपको कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं उम्मीद है दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो हमें याद रखिएगा नजीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँच सके अल्लाह हाफिज़